सर्दियों के मौसम में हफ्ते में एक बार हल्दी की सब्जी जरूर खाएं। हल्दी की सब्जी राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र की पहचान है। हल्दी की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट होती है और स्वास्थ्य के लिए लाभदायक मानी जाती है। हल्दी की तासीर गर्म होती है जो हमारे शरीर को गर्म रखती है। सर्दी में सर्दी खांसी जुकाम से हमें बचा के रखती है। इसके साथ साथ सर्दियों के मौसम में होने वाले जोड़ों के दर्द कमर दर्द में भी आराम देती है। हल्दी की सब्जी बनाने का तरीका बहुत ही आसान है जिसकी वीडियो हमारे चैनल पे बनाई हुई है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो इन सर्दियों के मौसम में हल्दी की सब्जी जरूर बनाना। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट और लाइक करके हमें जरूर बताएं। आयुर्वेद और स्वास्थ्य से जुड़ी हुई जानकारी के लिए हमारे चैनल सूर्या केयर को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। आयुर्वेद अपनाएं, सेहत बनाएं, स्वस्थ रहें, खुश रहें।